अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? पाकिस्तान में पोल्ट्री फार्मिंग बहुत मुश्किल है। एक तो सर्दी बहुत ज़्यादा, ऊपर से जितनी भी मेडिसिन्स आप लोग लेते हैं, बाज़ार से परचेज़ करते हैं, वो 50 एमएल, 100 एमएल या आपको आधा लीटर की या लीटर की मिलती है, एक्सपेंसिव पड़ती हैं। लोग सवाल करते हैं कि कोई ऐसा देसी टोटका हो, जो हम अपने परिंदों को इस्तेमाल करवाएँ और वो इस ठंड से भी बचे रहें, नज़ला ज़ुकाम से बचे रहें, खाँसी से बचे रहें, प्रोडक्शन भी उनकी ना गिरे, वज़न भी हमें देते रहें, वो बीमार भी ना हों। तो आज की वीडियो में ऐसा ही एक देसी टोटका लेके आया हूँ जो बहुत आसान है बनाना। जो लोग कबूतर पालते हैं, पैरट्स का काम करते हैं, ब्रीडिंग करते हैं, सील्स परिंदे रखे हुए हैं, कमर्शियल लेवल के ऊपर भी आप इस टोटके को इस्तेमाल कर सकते हैं। स्पेसिफिकली ये टोटका सर्दियों के हवाले से है, नज़ला ज़ुकाम के हवाले से है, बर्ड की पैदावार, ग्रोथ, वज़न, मुख्तलिफ बीमारियों से बचाने के लिए है। बहुत आसान है इस देसी नुस्खे को बनाना और 7 टोटल आइटम्स हैं जो इसके अंदर इस्तेमाल होंगे। इनको हम थोड़ा-थोड़ा इनका बेनिफिट देखेंगे और साथ में हम इसका इस्तेमाल देखेंगे कि हम ये क्यों कर रहे हैं। सब्सक्राइब के बटन को टच करें, जीमेल अकाउंट बनाएँ। 60% वो लोग जो बगैर सब्सक्रिप्शन के देखते हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक भी करें, शेयर भी करें। वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है पानी। पानी आपने साफ लेना है, फ्रेश वाटर लेना है और पानी लेना है कितना? आपने 2.5 लीटर आपने पानी लेना है, साफ-सुथरा फ्रेश पानी लेना है। ये पहला इंग्रेडिएंट है। दूसरा इंग्रेडिएंट है लहसुन, गार्लिक। इसके ऊपर बेशुमार हम वीडियोस बना चुके हैं, बातें कर चुके हैं। बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है किसी भी पोल्ट्री बर्ड के लिए। जब इवन कि आप खुद भी अगर सुबह हो निहार मुँह लहसुन खाते हैं तो आप भी बहुत सारी बीमारियों से बच सकते हैं। बेनिफिट पोल्ट्री के अंदर क्या है? एंटीबैक्टीरियल है। हल्की-फुल्की कोलाई का मसला हो, साल्मोनेला का मसला उसको कवर करता है। एंटीवायरल है, इम्यूनिटी को सपोर्ट करता है, वायरस से लड़ने में हेल्प करता है। प्रीबायोटिक है, यानी कि आपके गट के यानी बर्ड की गट के अंदर जो हेल्दी बैक्टीरिया हैं, उनको बेहतर करता है, डाइजेशन को बेहतर करता है, भूख को बढ़ाता है और सर्कुलेशन ब्लड की उसको बेहतर करता है। और ये हमने लेनी है 3 क्लॉव्स, यानी 3 आपने इसकी फुल्कियाँ लेनी है। दूसरे नंबर पे जो हम बात कर चुके हैं वीडियोज़ के अंदर, वो है जिंजर, यानी कि अदरक। अदरक बहुत बेहतरीन चीज़ है। आप अदरक का कहवा बना के पिएँ, सर्दियों में खुद भी नज़ला ज़ुकाम से बचे रहेंगे, आपके परिंदे भी। अदरक और लेमन के ऊपर भी हम ऑलरेडी वीडियो और शॉर्ट्स बना चुके हैं। ये एंटी इन्फ्लेमेटरी है। बेसिकली ये आपके बर्ड को चोट लगी है, किसी वजह से सर सूज रहा है, अमोनिया की वजह से, ठंड की वजह से, इन्फ्लेमेशन को, सोजिश को दूर करेगा, दर्द को ख़त्म करेगा। के अंदर अगर इरिटेशन है, लूज़ डायरिया लगा हुआ है, उसको लूज़ मोशंस हैं, उसको बेहतर करेगा। गैस अगर बर्ड के अंदर है या किसी तरह का बदहज़मी है, उसको बेहतर करेगा। ये हमने लेना है छोटा पीस, 1 से 2 इंच का इसका एक हमने स्लाइस एक पीस काटना है, जितना का आप तस्वीर के अंदर देख रहे हैं। तीसरी चीज़ है बड़ी इलायची। छोटी इलायची का इस्तेमाल हम यहाँ पे नहीं कर रहे, हम बड़ी इलायची का इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि अब है सर्दी। सर्दी के अंदर रिस्पायरेटरी सांस के मसाइल ज़्यादा हैं, तो उसके लिए बड़ी इलायची बड़ी बेनिफिशियल है। ये ब्रीदिंग को बेहतर करती है बर्ड के सांस लेने के मुकाबले। ये ब्रीदिंग को बेहतर करेगी, सांस लेने में आसानी करती है, नज़ला ज़ुकाम जमा हुआ है उसको खोलती है, सांस की नालियों को खोलती है। एक्सपेक्टोरेंट है, यानी कि खांस जो म्यूकस है उसको निकालने में हेल्प करेगी, डाइजेशन को सपोर्ट करती है। और जो आप कह रहे हैं कि सर्दियों में बिट्ठों के अंदर से स्मेल बहुत ज़्यादा आ रही है, उसको कंफर्ट देती है, वो स्मेल ख़त्म करती है, सल्फर कंटेनिंग बैक्टीरिया को ख़त्म करती है, तो स्मेल ख़त्म हो जाती है। इस तरह के शेड्स के लिए बड़ी ज़रूरी है जहाँ पे डस्टी बहुत ज़्यादा डस्ट है, बुरादा गंदा आ गया है, बहुत ज़्यादा रिस्पायरेटरी इन्फेक्शन है, वहाँ पे ये बहुत ज़्यादा। और ये हम लेंगे 2 हमने बड़ी इलायची लेनी है। इसके बाद चौथे नंबर पे है सिनेमन, यानी कि दारचीनी। दारचीनी के ऊपर आधी आधी स्टिक हम लेंगे इसकी। ये नेचुरल एंटी माइक्रोबियल है। माइक्रोबियल से मुराद ये है कि ये जर्म्स को, वायरस को भी कवर करती है, बैक्टीरिया को भी कवर करती है, फंगल इन्फेक्शन को भी ख़त्म करती है और ये एंटी फंगल है, ठीक है। गट के अंदर उसको ख़त्म करेगी, ब्लड शुगर लेवल को बेहतर करती है और इम्यून बूस्टर। पांचवी चीज़ जो हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो है सौंफ। सौंफ हमने इस्तेमाल करना है 1 खाने का चम्मच, टेबल स्पून। ये क्यों ज़रूरी है पोल्ट्री के अंदर? ये गट मोटिलिटी को बेहतर करती है। आप जो कहते हैं ना कि पोटा जाम हो गया है, खाना पीना नहीं है, कॉन्स्टिपेशन है बर्ड को, तो ये गट के अंदर खुराक की मूवमेंट को दूर करेगी। इसे हम कहते हैं गट मोटिलिटी। गैस और ब्लोटिंग को दूर करेगी, यानी बदहज़मी को दूर करती है और भूख बढ़ाती है, सोकड़ेपन से बर्ड को निकालने में हेल्प करती है। और ये इसके अंदर एक रिफ्रेशिंग इफेक्ट है, ये बर्ड को सूद करती है। छठे नंबर पे जो चीज़ है वो है हरी मिर्च। जी, ठीक सुना आपने, ये जो तीखी हरी मिर्च है ये आपने लेनी है, बिल्कुल फ्रेश आपने लेनी है।
ये क्या करती है? ये ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर, दूसरे नंबर पे ये मेटाबॉलिज्म को बेहतर करती है, तीसरे नंबर पे ये भूख बढ़ाती है, चौथे नंबर पे ये रिस्पायरेटरी ट्रैक के अंदर जो रेशा जमा हुआ है उसको बेहतर करता है। अब आपने 2.5 लीटर वाटर लेना है और जो आपको इंग्रेडिएंट्स बताए हैं ये आपने लेने हैं और आपने पानी को बॉयल करना है, ये तमाम चीज़ें उसके अंदर डाल के। आपने इतनी देर पानी को बॉयल करना है कि जो 2.5 लीटर पानी आपने लिया है वो 1.5 से 2 लीटर रह जाए। आपने उसके बाद पानी को ठंडा करना है। ठंडा करने के बाद अब जो आपके पास 1.5 से 2 लीटर, सपोज़ आपके पास 2 लीटर पानी आ गया है, ये जो काढ़ा है, ये जो कहवा है, ये आपने अपने पोल्ट्री बर्ड्स को इस्तेमाल करना है। कोई भी परिंदा है आपका, चाहे उसको नज़ला है, ज़ुकाम है, खाँसी है, बुखार है, उसकी भूख नहीं लग रही उसको, वो सोकड़े का शिकार है, उसमें कब्ज़ है, वो सर्दी की वजह से वो बीमार हो चुका है, उसमें फाउल पॉक्स का इशू है, उसके गले के अंदर छाले निकले हुए हैं, या वो बिल्कुल खाना-पीना छोड़ गया है, हरे रंग के, सफ़ेद रंग के मीठे कर रहा है, कमज़ोर होके अंडे देना छोड़ गई है आपकी मुर्गियाँ, या उसका वज़न प्रॉपर नहीं हो रहा, ये तमाम चीज़ों के लिए आपने इस कहवे को इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल आपने करना है हफ़्ते में सिर्फ़ 3 से 4 दिन, यानी आप एक दिन इस्तेमाल करेंगे, फिर अगले दिन छोड़ देंगे, अगले दिन फिर इस्तेमाल करेंगे। सख्त सर्दी में, हल्की-फुल्की धुंधों में, धूप के मौसम में, फिर दोबारा शाम को ठंड हो जाती है। तमाम मौसम के अंदर, तमाम तरह के बर्ड्स में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, पैरट्स में, पिजन्स में, देसी कमर्शियल पोल्ट्री के अंदर। इस्तेमाल करने की रेशियो ये है कि 1 लीटर पानी के अंदर आपने 200 से 250 एमएल ये पानी इस्तेमाल करना है। 1 लीटर पानी में 200 से लेके 250 एमएल आपने ये पानी इस्तेमाल करना है। एक बात मैं आप लोगों को वाज़ेह जो कर रहा हूँ वो ये कि ये एक सपोर्टिव ट्रीटमेंट है, एक बर्ड को कम्फर्ट देने के लिए है। एंटीबायोटिक के इस्तेमाल से पहले, एंटीबायोटिक के इस्तेमाल के दौरान भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एंटीबायोटिक्स के इस्तेमाल के बाद भी कर सकते हैं, बर्ड को कोई मसला नहीं है तब भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई उसको इन्फेक्शन है और उसमें अमवात ज़्यादा हो रही हैं, तो आप ये तो इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसके साथ फिर आप प्रॉपर एंटीबायोटिक का कोर्स भी देंगे, ट्रीटमेंट भी देंगे। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों से रिक्वेस्ट बार-बार है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्रिप्शन की रेशियो बहुत कम है। जितना आप लोगों को ये चैनल बेनिफिट दे रहा है, फ़ायदा दे रहा है, उतनी सब्सक्रिप्शंस नहीं है। किसी भी तरह का सवाल हो, पीआर मैनेजर को राब्ता कर सकते हैं। कंसल्टेशन लेने का बेस्ट वे है ये है कि आप पीआर मैनेजर को मैसेज करें और अब आप अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा लें। ठीक है? पहली दफ़ा, दूसरी दफ़ा आप लोगों को तमाम सर्विसेज़ फ्री दी जाती हैं। उसके बाद जब आप कंटिन्यूअसली लेना चाह रहे होते हैं, तब आपको फ़ीस भी बताई जाती है, तब आपको चार्जेस बताए जाते हैं। वो चाहे आप ग्रुप फ़ी में हों या वन टाइम हो या ज़ूम मीटिंग आप करना चाह रहे हो या कॉल के ऊपर मीटिंग करना चाह रहे हो, कोई सी भी तरह की फ़िज़िबिलिटी लेनी है, तब भी आप पीआर मैनेजर को मैसेज करेंगे। आप एक नए फार्मर हैं, पुराने फार्मर हैं, पोल्ट्री फार्मिंग सीखना चाहते हैं, ब्रॉयलर फार्मिंग का काम करना चाहते हैं, तो आप मेरा मास्टर ब्रॉयलर फार्मिंग कोर्स परचेज़ कर सकते हैं। इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो डायरेक्टली आप वेबसाइट पे चले जाएंगे, रजिस्टर करेंगे और आप वहाँ पे पेमेंट करने के बाद कोर्स देखने के लिए अहल हो जाएंगे। अगर आप दराज पे किसी भी प्रोडक्ट को परचेज करना चाहते हैं, इसको क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे। किसी भी तरह की सब्सक्रिप्शन आप मुल्क से बाहर हैं और लेना चाह रहे हैं तो आप पेट्रियन के ऊपर जाएंगे। दुआ में याद रखिएगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।